नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एनटेक विजन में। अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं एक डेस्कटॉप पीसी जिसमें वाईफाई नहीं है, तो हम आपको सिखाएंगे कि डेस्कटॉप पीसी में वाईफाई कार्ड कैसे लगाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस कार्ड को लगाने का तरीका समझने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। ये बहुत ही आसान काम है और इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताएंगे। आइए मैं आपको मेरा डेस्कटॉप का स्क्रीन दिखाता हूँ। इसमें कोई वाईफाई कनेक्शन नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। यह है मेरा डेस्कटॉप पीसी जिस पे मैं वाईफाई का कार्ड लगा दूंगा। इसके सारे कनेक्शंस मैंने निकाल दिए हैं। अब इसको मैं खोल लेता हूं। बहुत ही आसान है ये खोलना, सिर्फ 2 स्क्रू आते हैं और ये खुल गया इसका कैबिनेट। और ये जो सबसे छोटा सा स्लॉट दिखाई दे रहा है वही है PCI E स्लॉट, जिसमें लगेगा हमारा वाईफाई का कार्ड। और इस प्रकार से कार्ड को पकड़ के इस स्लॉट में लगा देना है। बस इतना आसान है दोस्तों। और उसके पीछे की तरफ एक प्लेट आती है जिसके स्क्रू हमने कसने हैं। कोई बच्चा भी ये काम कर सकता है, इतना आसान है दोस्तों। और इसका कवर लगा देंगे। और ये है उसकी ड्राइवर की सीडी, जिसको लगा के हम ड्राइवर को इंस्टॉल करना सिखा देंगे। तो चलिए चलते हैं हमारे कंप्यूटर के स्क्रीन की तरफ। अपने सीडी पे डबल क्लिक करें और इंस्टॉल बटन को क्लिक करें। मॉडल सिलेक्ट करें और उस पर भी क्लिक करें। बाकी का सारा काम ये अपने आप करेगा दोस्तों। ये सर्च हो रहा है। ये इंस्टॉलेशन शुरू हुआ है। थोड़ी देर इंतजार करें, 2 मिनट में हो जाएगा। अब ओके पे क्लिक करें। इसको हम क्लोज करते हैं। और ये है हमारा नेटवर्क, जहाँ पर अपना पासवर्ड लगाएंगे और कनेक्ट क्लिक कर देंगे। बस हो गया दोस्तों।
अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया, कुछ सीखने को मिला, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, बेल बटन दबाना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।